पहले ये वीडियो देखो, फिर इसके बवाल कमेंट्स के मजे लेंगे। तेरे नाल मैं आवांगी, ससुराल में जावांगी। इतना मत घुमाओ, नहीं तो शक्तिमान बन के उड़ जाएगी। हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर। सो क्यूट, दोबारा मत बनाना प्लीज। पहले दीवार में प्लास्टर करवाओ, फिर शादी करना। तो भाई मेरे को बताओ तो सही।